दोस्तों हमारे पास आया हुआ है सुजुकी एसएस। इसके ऊपर और भी वीडियो बनी हुई रहेगी, आप वो भी देख सकते हो। अभी वापस मैं रिपीट कर रहा हूँ, वापस दूसरा वीडियो बना रहा हूँ। किस लिए बना रहा हूँ कि हमारे पास एक कॉल भी आता है, कमेंट भी आता है, बोलते हैं सर हमारी गाड़ी का हॉर्न चालू है, इंडिकेटर भी चालू है, टेल लाइट भी चालू है, सब परफेक्ट, अच्छा हॉर्न भी बज रहा है, तभी भी हमारी गाड़ी का सेल्फ स्टार्ट नहीं हो रहा है। एक तो ये जैसे मैंने वीडियो में बताया हूँ, अगर सेम प्रॉब्लम रहेगा तो समझ जाना चाहिए कि हमारी गाड़ी का बैटरी ख़राब हो चुका हुआ है। एक तो ये होता है, दूसरा जो होता है स्टार्टर, जिसको बोला था मोटर, वो भी बाई चांस कभी ख़राब रहेगा तभी भी आपकी गाड़ी का सेल्फ स्टार्ट नहीं होगा। दोनों में से कोई भी चीज़, एक चीज़ प्रॉब्लम रहता ही है। जो नेक्स्ट वीडियो आने वाली है, आप वो वीडियो शुरू से लास्ट तक देखिए। सेम अगर आपकी गाड़ी में प्रॉब्लम है तो जिस तरीके मैंने वीडियो में बताया, आप उस तरीके इस्तेमाल कर सकते हो। तो मेरे पास आया है सुजुकी एसएस 125 सीसी। अभी आपको मैं पहले दिखा दे रहा हूँ क्या क्या चीज़ चालू है इसका। ऑन भी परफेक्ट है और इंडिकेटर आपको चालू करके दिखा रहा हूँ। ये देखिए इंडिकेटर भी चालू है और ऑन देखिए सेल बराबर। अभी जो सेल्फ होता है, सेल मार दिखाता हूँ मैं। ये देखिए ऐसे साउंड आ रहा है। अभी सेल्फ कौन सा साउंड आ रहा है, सेल्फ किसको बोला जाता है, इसको तो हम लोग बोलता है, कोई बोलता है सेल्फ, कोई बोलता है मोटर। अभी इसको हम साउंड भी सुनाते हैं। ये देखिए और हॉर्न बजा रहा हूँ और वापस सेल मार रहा हूँ। ये देखिए ऐसे साउंड आ रहा है और वापस एक बार आपको दिखा दे रहा हूँ हॉर्न का। ये देखिए सेल बराबर, गाड़ी सेल्फ स्टार्ट नहीं हो रहा है। और इंडिकेटर, हॉर्न सब इसका परफेक्ट चालू है। जो चार्जिंग होता है वो भी बराबर है, चार्जिंग के अंदर भी प्रॉब्लम नहीं हो रहा है। तो इसमें कभी भी आपके पास से गाड़ी आए तो आपको क्या चीज़, सबसे फर्स्ट नंबर क्या चीज़ चेक करना चाहिए, आपको ये वीडियो के अंदर बताने जा रहा हूँ मैं। दोस्तों मैं वापस एक बार आपको रिपीट कर दे रहा हूँ। मैं किसी को हमारे बात में एक बार समझ में आता है, किसी को नहीं आता, इसलिए बार बार हमको 1, 2 या 3 बार रिपीट करना पड़ता है। अभी वापस मैं एक बार आपको एक बार दिखा दे रहा हूँ। ये ऑन चालू, इंडिकेटर भी चालू, खाली जो स्टार्टर होता है ये देखिए ये नहीं चालू हो रहा है। तो कोई भी बंदा क्या सोचता है, हमारी गाड़ी का जो स्टार्टर, जिसको मोटर बोला जाता है, वो ख़राब है। तो आपको पहले तो मोटर खोलने से पहले, मोटर चेंज करने से पहले, जो स्टार्टर बोलता है उसे चेंज करने से पहले आपको बैटरी को चेक करना है। इसका जो प्रॉब्लम है 100% इसकी जो बैटरी होता है, बैटरी है ख़राब। तो इसलिए इसका जो मोटर होता है, जो लोड जिसे लेना चाहिए, लोड नहीं उठा रहा है। तो इसको हम लोग बैटरी को चेंज करने जा रहा हूँ। बैटरी चेंज करने से पहले आपको ये बता दे रहा हूँ, अगर आपको बजट ज़्यादा है थोड़ा से, तो आपको जो ना 4LB है, ये हम लोग कौन सा डाल रहे हैं, Z5LB। देखो एल लिखा हुआ है, ये देख लीजिए। ये इसमें बराबर परफेक्ट बैठता है, वो भी बैठा के आपको दिखाता है। इसमें मतलब आपको कुछ इसमें मोडिफाई या कुछ भी करना नहीं है, बहुत इजी से Z5 बैटरी बैठ जाता है। ये देखिए Z5 बैटरी देख लीजिए, ये बराबर परफेक्ट बैठ रहा है। और इसका जो बैटरी है आपको दिखा दे रहा हूँ मैं, ये जूने वाला बैटरी। इसमें तो कहीं से लिखा भी नहीं है, इधर भी निकल गया हुआ है, इधर भी नहीं है। इसको हम लोग 4LB बैटरी बोलते हैं। ये बैटरी इसके अंदर मैंने देखो फिक्स कर चुका हूँ। अब इसको सेल मार्क दिखाता हूँ मैं। ये देखिए वापस एक बार मार्क दिखाता हूँ। ये देखिए हमारे पास परफेक्ट स्टार्ट हो रही है गाड़ी। आपको हमारा अगर वीडियो अच्छा लगा उसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, बेल आइकन घंटी दबाओगे, नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूँगा वो जल्दी से आपके पास पहुँच जाएगा।